हेलो फ्रेंड्स, मैं निखिल। आज मैं आपके लिए HP 100 वायर्ड USB कीबोर्ड का रिव्यू करने वाला हूं। फ्रेंड्स, HP 100 वायर्ड USB कीबोर्ड यह USB कनेक्टिविटी के साथ आता है। इस कीबोर्ड में 109 कीज़ है, जिसमें 12 फंक्शन कीज़ और 3 हॉट कीज़ है, जैसे वॉल्यूम को म्यूट करना, वॉल्यूम को डाउन और वॉल्यूम को अप करना। फ्रेंड्स, इसमें एडजस्टेबल स्टैंड होने की वजह से आप अपनी सुविधा अनुसार इसका एंगल एडजस्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसका आकार 46.5 बाय 17 बाय 3 सेंटीमीटर और इसका वजन 490 ग्राम्स है। इसके केबल की लंबाई 1.5 मीटर है। ये ब्लैक कलर में मिलता है। फ्रेंड्स, इस कीबोर्ड में अलग अलग इंडिकेटर के साथ कैप्स लॉक, नम लॉक और स्क्रॉल लॉक आपको मिलेंगे। इस कीबोर्ड में 2 विंडोज़ लोगो कीज़ है, जिसकी मदद से स्टार्ट मेनू को ला सकते हैं। कंट्रोल प्लस एस्केप कीज़ सेम फंक्शन परफॉर्म करता है जो विंडोज़ लोगो कीज़ का है। फ्रेंड्स, ये विंडोज़ 7, 8 और 10 के साथ कॉम्पैटिबल है। फ्रेंड्स, इसकी कीज़ निकालने के लिए हार्ड है और ये स्क्रू ड्राइवर के बिना आसानी से नहीं निकलती हैं। फ्रेंड्स, HP 100 वायर्ड USB कीबोर्ड के पीछे रबर पैड्स लगे हुए आपको मिलेंगे। इससे कीबोर्ड को ग्रिप मिलती है। फ्रेंड्स, इस कीबोर्ड के पीछे आपको 2 छोटे छोटे स्लिट्स दिखेंगे, जिससे यदि कीबोर्ड पर कोई तरल पदार्थ गिरता भी है तो वह बाहर निकल जाएगा। फ्रेंड्स, इस कीबोर्ड में आपको रुपीस का सिंबल मिलेगा, जिसका शॉर्टकट कीज़ कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस 4 हैं। फ्रेंड्स, इसके बॉक्स में एक कीबोर्ड और इसके साथ वारंटी कार्ड और HP एसेसरीज के टेक्निकल सपोर्ट नंबर्स भी मिलेंगे। फ्रेंड्स, आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में आपको कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं है। इसे सिर्फ प्लग और प्ले करना है, जिसकी मदद से USB से पावर सप्लाई मिल जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो रिकॉर्ड करते समय अमेज़ॉन पर इसकी प्राइस 599 रुपीज़ है, लेकिन करंट प्राइस, करंट रेटिंग्स, कस्टमर रिव्यूज़ आदि जानने के लिए मैंने मेरी एफिलिएट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। आप यहां पर क्लिक करके देख सकते हैं। आप मेरे लिंक पर क्लिक करके HP 100 वायर्ड USB कीबोर्ड को अमेज़ॉन से खरीद सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो और आपको कुछ वैल्यूएबल जानकारी मिली हो तो इसे लाइक करें। आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। मेरे वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। यदि आप मेरे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और पास वाली बेल आइकॉन को क्लिक करके ऑल को सिलेक्ट करना ना भूलें, जिससे आप तक हमारे नए वीडियो की जानकारी मिल जाएगी। यदि आपने मेरे चैनल को पहले से सब्सक्राइब किया हो तो एक लाइक ज़रूर करें, जिसके कारण हमें नए वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलता है। थैंक यू।